एक दिन बिल्ली तालाब के पास मछली पकड़ रही थी। तभी उसे एक छोटा भीगा हुआ चूहा मिला जो ठंड से कांप रहा था। बिल्ली ने उसे प्यार से उठाया और साइकिल पर बैठाकर अपने घर ले आई। उसने चूहे को नहलाया, पोंछा और गर्म तौलिए में लपेट दिया। फिर गाजर काटकर अपने हाथों से एक स्वादिष्ट सूप बनाया। पहले खुद एक चम्मच चखा, परफेक्ट, मुस्कुराकर बोली। फिर चूहे को सूप पिलाया। चूहा खुशी से झूम उठा और इस तरह शुरू हुई एक प्यारी सी दोस्ती, गर्म, स्वादिष्ट और दिल से।